I love this man sitting here. Thank you. आज मैंने मौका मिला, मैं कह दे नहीं, हाँ सीरियसली नहीं तो मैं बहुत कट करनी है. मेरा फिल्म आज ऑन दी वजह नीरू बाजवा जी. सो मेरे लिए लकी भी ने है ते इंस्पिरेशन भी ने कि मैनू फिल्म आज ऑन दा मौका भी मिला ते मैनू इंस्पिरेशन भी मिली कि मैं फिल्मा करनी है वो इना करके नीरू जी का. दोनों ही इंट्रोवर्ट हैं, but that doesn't mean we're not fond of each other. 11 साल, 12 साल. नहीं झूठ है, मैं असली स्टोरी दास दा. हाँ जी, sorry. So please, please, शायद मैं कुछ मिस कर गया भाई जी. मैं sorry, मैं असली स्टोरी दास दा. Sorry, मैं ज़्यादा बोलना नहीं पर मैं चलो मैंने स्टोरी याद आ गई. मैं जब गया तो फिल्मी स्टाइल में उन्होंने चेक साइन कर दिया ब्लैंक और बोले कि बाजी पैसे भर लो फिल्म करनी है. ये नहीं मैंने सोचा था. I have such a beautiful feeling. One, because like every other Punjabi, I love this man sitting here and I'm so proud of him. Same pinch, man. I don't know, the film is magical and everybody sitting here, my favorite producer, Sunny Ji, Dinesh Ji, you know, and Jagdeep, he's such an amazing director. He is fantastic. Jasmine was so full of energy and positivity. Besides the film, I want to say just working with him, especially at this stage, seeing where he's come and what he's doing for us, all of us, we're on this stage because of him. In the world, he's put us up there. So, I mean, thank you. आज मैंने मौका मिला, मैं कह दे नहीं, हाँ seriously नहीं तो मैं बहुत कट करनी है. I can't emote, but what he's done for every generation, छोटे बच्चे जो बाहर आ, जिन्होंने racism भी face की थी, मेरे लिए everybody. मैं इन्हें शो ते गई सी, सॉरी आई एम ऑफ टॉपिक राइट नाउ, जट एंड जूली 3 देख लियो के जून 27th. बट जो मैं उत्थे महसूस किया, I can't tell you what feeling it was. And seeing him grow, I get emotional. I shouldn't. Okay, but thank you. Okay, you're a rock star. You're our rock star, our superstar, and we love you. Love you too. मेरा फिल्म आज ऑन दी वजह नीरू बाजवा जी है. मैं मेरे फिल्म दा पहला सीन जिमी शेरगिल और नीरू जी दी फिल्म सी मेल करा दे रब्बा. हाँ जी, उहदे विच मेरा पहला सीन सी ते मैं पहली बारी कैमरा फेस नीरू जी नाले कीता. सो मेरा फिल्म आज ऑन दा जिहड़ा मैनू मौका मिलिया उह इहना करके ही मैं प्रभावित होया, इहना तो मैं इंस्पायर होया. मेरा तो शो सी कुछ जलंधर ते मेरा कोई फ्रेंड सी, उह कहिंदे वी इक छोटा जिहा सीन आ तूं कर देंगा. तो मैं क्या कौन है, कहते जिमी शेरगिल तो नीरू बाजवा है फिल्म के. मैं क्या मैं हाँ पहुँच जाऊँगा, जो भी करना कर दूंगा. सो मैं उन्होंने पहली बार देखा, मैं पहली बार वैनिटी देखी, मेरे लिए एक सपना सी वो. सो इन्हों देख के इन्हों दे नाल मैं पहला शेयर किया जी स्क्रीन, पहला सीन मेरा फिल्मों के नीरू जी नाल. सो मेरे लिए लकी भी ने है तो इंस्पिरेशन भी ने कि मैनू फिल्म आज आने का मौका भी मिला तो मैनू इंस्पिरेशन भी मिली कि मैं फिल्म करनी है वो इन्हों करके नीरू जी करके. बहुत ही वधिया, दिस इज सच अ ग्रेट केमिस्ट्री टू हैव when you're performing together. And I think aap logon ko bhi ye cheez dikh rahi hogi that how honest their eyes are when they're talking about each other and how, the love and affection they have for the each other's craft, it's amazing. Inke liye bahut saari taaliyan honi chahiye. Obviously they are an inspiration and inhone baat kari that Diljit Paji got to the Neeru Bajwa ma'am and inki chemistry kafi famous hai on screen, but off screen ye suna bhi gaya hai aur aapne interview mein bataya that you guys are very introvert, you don't like hang out with each other a lot of times and aapko itna time bhi nahi milta hoga and you don't interact so much, to ye chemistry on screen lana achanak se, how is that possible, ye kaise karte ho aap log, ikatthe dass deo. Hang out ta assi kise naal nahi karde, assi dono hi introvert ha, but that doesn't mean we're not fond of each other and you don't always have to matlab talk and party together to have chemistry. Is cheez to main bilkul hi believe bhi nahi karti. It's just something jo sat na si kadi rehearse kita hai, sorry Punjabi ta gayi. I can continue in Punjabi na. Asi kadi rehearse nahi kita, bas action ho gaya te pata nahi lagda ki it's some sort of magic, some sort of vibration that happens between us. It's definitely a magic because not only the romantic angle or the romantic chemistry, inki friendly chemistry bahut hi behtareen hai movie mein. The way they are always, you know, Tom and Jerry type, they fight with each other, that is
सुपर अमेजिंग टू वॉच ऑन स्क्रीन. दे सच अ फ्रेंडली केमिस्ट्री, इतना बड़ा ही होमली टाइप वाइब आते हैं दोनों को देख के साथ में. एंड आई होप दिस इज रिफ्लेक्टेड इन दिस मूवी एज वेल जब हम सब लोग थिएटर में जाके इसको देखने वाले हैं. एंड वी हैव द प्रोड्यूसर एंड द एमडी ऑफ वाइट हिल्स स्टूडियोज मिस्टर मनमोहर सिद्धू. इनका नाम सनी है असली हाल. प्यार ना सनी के लिए. नहीं मैं वैसे पूछा ही सीगा और नहीं तो मनमोहर सच अ स्ट्रांग नेम ना, इतना चक्कर ही कोई नहीं. सनी इज लाइक स्वीट बॉय नेम, क्यूट नेम, क्यूट नेम. आई एम ग्लैड कि आपने खुद ही बोल दिया कि मेरा नाम क्यूट है ताकि बाकी लोगों को हिंट मिल जाए. एंड वी ऑल्सो हैव जगदीप सिद्धू भाजी हु इज द राइटर एंड डायरेक्टर एंड मिस्टर दिनेश औलख हु इज ओनर ऑफ को फाउंडर ऑफ स्पीड रिकॉर्ड्स हु इज ऑल्सो द म्यूजिक लेबल. एंड इसके अलावा आई डोंट नो इफ यू नो दिस लेकिन स्टोरी टाइम प्रोडक्शन जो कि दिलजीत पाजी की प्रोडक्शन कंपनी है दैट इज ऑल्सो अ प्रोडक्शन कंपनी इन दिस मूवी. शाबाश है. नहीं कह रहे हो इन्हें मेरा पहला के पता लगा मैंने मेरे से. चलो शाबाश. वेरी नाइस वेरी नाइस. तो आई जस्ट वॉन्ट टू आस्क यू थ्री गाइज वॉट टुक यू सो लॉन्ग. आपने किस्मत नहीं बोलना. लेट मी आस्क फ्रॉम द बिजनेस साइड ऑफ द थिंग्स वॉट टुक यू सो लॉन्ग कि इस आप पहली बात तो ये आपने 2011 में कैसे सोचा कि ये मूवी बहुत बढ़िया चलने वाली है. व्हाट वाज द आइडिया बिहाइंड द मूवी 2011 में एंड व्हाट टुक यू सो लॉन्ग टू कम बैक विद दिस मूवी आफ्टर 12-13 इयर्स. सो ओवर टू यू गाइस. हेलो एवरीवन. सो इदा क्रेडिट जांदा दर्शन पाल सिंह गरेवाल जी नु. ठीक है. सो उन्होंने ये प्रोजेक्ट मेरे नाल डिस्कस किया. दैन फिर मनमोहर सिद्धू जी ने कैनेडा शूट का सारा भार सांभिया. सो इदा साडी जर्नी बनी. तो 11 साल 12 साल झूठ है मैं असली स्टोरी दसदा. हां जी सॉरी. सो प्लीज प्लीज शायद मैं कुछ मिस कर गया भाई जी. मैं असली स्टोरी दसदा. सॉरी मैं ज्यादा बोलदा नहीं पर मैं चलो मैंने स्टोरी याद आ गई. जाट एंड जूलियट 1 जब बनी सी उदों दर्शन भाजी जिहड़े इत्थे नहीं इस वक्त उन्होंने मैनू बुलाया सी एक फिल्म करनी है. तो मेरा तो उन्होंने कोई प्रॉब्लम सी दर्शन जी की पहला. तो मैं कहा सी मैं इस बंदे नू मूँह ते मना करके आना जाके मतलब होता ना किसी कई बार के यार इसको मना करना हमें मैंने नहीं करनी. तो हम उनको मना करने गए थे कि हम आपकी पिक्चर नहीं करेंगे आपने हमारे साथ ये किया था. तो मैं जब गया तो फिल्मी स्टाइल में उन्होंने अब चेक साइन कर दिया ब्लैंक और बोले कि बाजी पैसे भर लो फिल्म करनी है. ये नहीं मैंने सोचा था कि ब्लैंक चेक आएगा. मेरे को लगा ये फिल्म वाली बात हो गई है. तो मेरा मैनेजर था तब एक साथ प्रीत. तो मैंने उसको बोला एक मिनट बात बार बार बात करते हैं. मेरे को था ये ना बोल दे कि हम नहीं करेंगे. तो मैं कहा ये अब क्या करना है. तो उसने सोचा कि यार ये तो नहीं मना कर सकते. तो सबसे ज़्यादा पैसे कौन लेते हैं. तो सबसे ज़्यादा पैसे गुरदास मान सर लेते थे फिल्मों के. तो कितने लेते हैं. इतने लेते हैं. हाँ इतने लेंगे तब ये मना कर देगा कोई बात नहीं. तो हमने बोला उनको विद TDS कि इतना TDS ही लगेगा साथ में वो तो हमें मिलेगा नहीं. विद TDS हमने बोला कि सर हम इतने पैसे लोगे. उसने बोला 1,00,000 ज़्यादा भरो तो ये फिल्म होगी. शाबाश. तो उन्होंने मुझे साइन कर लिया. हमें कनाडा भेज दिया. हाँ इन पे भी आ रहा हूँ. उन्होंने कनाडा भेज दिया और उनके पैसे खत्म हो गए. फिर एंट्री हुई इनकी. प्रोडक्शन कर रहे थे ये. तो इन्होंने प्रोडक्शन की और सारे जो डाटा था इनके पास था. तो वो बोले कि अभी फिल्म मुझे यहाँ पे एडिट करनी है तो डाटा दे दो. ये बोले पैसे दे दो. बोले डाटा दे दो. तो ये बोले पैसे नहीं है. तो ये बोले कि बाहर पिक्चर फिर मैं लगाऊंगा. तो फिर ये प्रोड्यूसर बन गए. दूसरी स्टोरी ये है. तो उसके बाद ये स्पीड आए. फिर और पैसे कम हो गए. फिर ये आए. वो तो लग भी रहे थे कि उनके पास पैसा है. फिर अभी भी है उनके पास. तीसरे नंबर पे ये आए. चार बार पैसे खत्म हुए. फिर हमें था कि हमें फिर नीरू बाजवा लेनी है फिल्म में है ना. नीरू बाजवा जी भी बहुत पैसे लेते हैं. फिर हम सब ने राय की कि हम सब बोलेंगे कि हमने 5-5 लाख रुपए लिए हैं मैडम प्लीज हमारे साथ फिल्म करो. तो नीरू जी को बढ़ा के पैसे दिए गए हमसे ज्यादा. तो पहले दर्शन जी आए सीन में. फिर ये आए क्योंकि उनके पास पैसे खत्म हो गए थे. बट वी लव यू दर्शन पाजी. अगर वो नहीं होते तो ये फिल्म कभी नहीं बनती. और अगर वो ऐसे साइन नहीं करते तो ये फिल्म ही शुरू नहीं होती. जाट एंड जूलियट हिट होने के बाद भी सबसे पहले मेरे पास ना ये आए ना ये आए. दर्शन गरेवाल आए विद ब्लैंक चेक. फिर उन्होंने साइन किया कहते भर लो. फिर मैं देखा यार अब कितने पैसे इंडस्ट्री में कोई नहीं लेता वो भर. तो एक्चुअली मेरा जो स्टैंडर्ड है वो दर्शन पाजी ने जो खड़ा किया है वो आज हम उनको मिस कर रहे हैं. मिस यू दर्शन पाजी. आपकी वजह से ये फिल्म बन रही. पहली बनी है सेकंड बनी है और आज भी अगर ये बन रही है तो ये फिल्म आपकी वजह से बन रही है. वी लव यू दर्शन पाजी. दर्शन पाजी के लिए तालियां हो जाए भाई. थैंक यू तो ये असली स्टोरी है.